अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो ड्राई कफ़ और प्रोडक्टिव कफ़ के बारे में है। पहले तो हमें इस चीज़ को समझना चाहिए कि ड्राई कफ़ और प्रोडक्टिव कफ़ मतलब है खुश्क खांसी और बलगम वाली खांसी होती क्या है। वो कफ़ जिसके ज़रिए कोई चीज़ मुंह से ना निकल रही हो, जैसे स्पुटम, बलगम, रेशा, तो उसको ड्राई कफ़ कहेंगे, यानी खुश्क खांसी। और प्रोडक्टिव कफ़ वो खांसी जिसमें कोई रेशा, बलगम, स्पुटम मुंह से बाहर निकाल रहा हो मरीज़, तो उसको कहेंगे प्रोडक्टिव कफ़। गलती लोग या मरीज़ यहाँ पर ये करते हैं, जहाँ पर ड्राई कफ़ के लिए सिरप ज़रूरत होता है वहाँ पर प्रोडक्टिव कफ़ वाली ले रहे होते हैं, जहाँ पर प्रोडक्टिव कफ़ के लिए ज़रूरत होती है वहाँ पर ड्राई कफ़ वाला सिरप ले रहे होते हैं। तो वो फार्मूला जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोफेन कंपाउंड हो वो ड्राई कफ़ के लिए होता है, जिसके साथ डी या डीएम लिखा जाता है, और बाकी एक्सपेक्ट्रेंट लिखा होता है जिसमें क्लोरोफेनामीन या बाकी 2-3 फार्मूले होते हैं कंबाइंड, तो वो होता है एक्सपेक्ट्रेंट। या सल्ब्यूटामोल जो सांस की नाली को खोलता है ताकि रेशा बाहर निकले, तो वो एक्सपेक्ट्रेंट टाइप होता है। बहुत शुक्रिया, मेरे चैनल डॉक्टर फिरज़ादा को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया।